इंडिया में सबसे ज्यादा बिकने वाले ट्रैक्टर और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि लास्ट वाला तो आपके भी गली मोहल्ले में किसी के पास जरूर होगा। नंबर 3 पर है सोनालिका, जिसे खेतों का सिकंदर भी कहा जाता है। दिसंबर 2022 में सोनालिका की 10,570 यूनिट्स बिकी। नंबर यार आप में से बहुत सारे लोग माँ के लिए तो लाइक कर देते हैं, पर आज पापा के लिए कौन कौन लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा? तो भाई मैंने तो ऑलरेडी कर दिया है और कमेंट में आई लव पापा भी लिख दिया, आप लोगों का पता नहीं। तो पर आता है युवाओं के दिलों की धड़कन स्वराज 855। दिसंबर 2022 में इसकी 12,920 यूनिट सेल की गई थी। नंबर 1 जानने से पहले जो भी बजरंगबली का सच्चा भक्त है वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देगा। नंबर 1 पर आता है महिंद्रा, जो कि हरियाणा, यूपी, बिहार की शान है। दिसंबर 2022 में इसकी 23,220 यूनिट सेल की गई थी।